بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال عز من قائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. وقال عز من قائل: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ذلعين جمعية أهل حديث رتناگیری کے قابل احترام ذمہ داران اراکین، اسی طرح سے مرکز دعوت الاسلامیہ مشروع الخیریہ کے پھیڑ کے قابل احترام صدر محترم، اس کے معزز ناظم محترم، اور اسی طرح سے اس مرکز کے قابل احترام علماء، فضلاء، دعات، مدرسین، اسی طرح سے خصوصیت کے ساتھ آج کا جو یہ ماہانہ اجتماع ضلعی جمعیت کے زیر اہتمام مرکز کی اس مسجد میں منعقد ہوا ہے، 63واں اجتماع، اس اجتماع کے صدر محترم، ہم سب کے مربی اور جماعت کی بہت ہی زیادہ موقر فاضل علمی شخصیت فضیلت الشیخ عبد الواحد انور یوسفی اثری حفظہ اللہ، آپ تمام قابل احترام بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، قابل احترام اور بہنوں، عزیز بچوں، آج کا جو عنوان ہے فکر آخرت کے تقاضے، یا فکر آخرت اور اس کے تقاضے، اس حوالے سے دو باتیں، مجموعی طور پر دو باتیں آپ کے سامنے پیش کرنی ہیں. ایک بات تو یہ ہے کہ آخرت کیا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس آخرت کی فکر ہونی چاہیے، اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا. یہ مجموعی طور پر دو پہلو ہیں، اور پھر اس کے ضمن میں کئی ایک باتیں ہیں جو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے سامنے آئیں گی. یہ باتیں ایسی نہیں ہیں جو آپ کے سامنے کوئی نئی ہوں گی، آپ پہلی بار سن رہے ہوں گے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کلام کی آیتیں ہی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں ہیں، امت کے اسلاف حضرات صحابہ کرام کی سیرت اور ان کی زندگیوں کے نمونے ہو سکتے ہیں. ظاہر ہے کہ ہم سب کے لیے عبرت اسی میں ہے، نصیحت اسی میں ہے، اسی کے ذریعے سے ہمارے اسلاف نے اس دنیا میں کامیابی اور کامرانی حاصل کی، اور اسی کے نتیجے میں انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر اعتبار سے آنے والی نسلوں کے لیے آئیڈیل اور نمونہ بنایا، اور اسی بنیاد پر انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کل قیامت کے دن اپنی بیش بہا جنتوں کا، اپنی مغفرت کا، اور ایسے ہی اپنی رضوان کا اور دیگر نعمتوں کا وعدہ فرمایا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب اور نبی کی سنت اور صحابہ کرام اور ان کے نقش قدم پر چلنے والوں کی سیرت سے اگر ہمیں عبرت حاصل نہ ہو، تو پھر کسی اور چیز سے عبرت حاصل نہیں ہو سکتی. اس لیے میرے بھائیوں، ہم کوشش یہ کریں کہ اپنی توجہ کو، اپنے ذہن و دماغ کو، اپنے دل کو، اور اپنی تمام تر صلاحیتوں کو سوچنے سمجھنے کی،
इबरत की, इबरत हासिल करने की, नसीहत हासिल करने की तमाम तर सलाहियतों को इसी पर मरकूज रखें कि अल्लाह तबारक व तआला का कलाम हमसे क्या कह रहा है। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें और हदीसें हमसे किस बात का मुतालबा कर रही है, उम्मत के असलाफ की सीरत हमसे किस तरह की इस्लाहात की, किस तरह की तरबियत की का मुतालबा कर रही है, ये हमें बहुत ही ज्यादा संजीदगी से गौर करने की जरूरत है। हम आज नए दौर में हैं, जदीद दौर में हैं, जदीद वसाइल हमारे सामने हैं, टेक्नोलॉजी का ये दौर है। इस दौर में हमारी और आपकी सोच पर, हमारी और आपकी ज़हनियतों पर, हमारे और आपके दिल दिमाग पर बहुत कुछ इन जदीद वसाइल के असरात मुरतब हो गए। हम धीरे धीरे कुछ ऐसी सूरत हाल से गुजर रहे हैं कि हर चीज को मादी तौर पर ही सोचते हैं, हर चीज को मादी तौर पर ही जानने की कोशिश करते हैं। और हम ये चाहते हैं कि जिस तरह से दुनिया की बहुत सारी चीजें स्क्रीन पर दिखाई जाती है, ऐसे ही अगर हमें कोई चीज नजर आएगी तो हमारा यकीन हो, हमें यकीन होगा, हमें इत्मीनान होगा और फिर उसके बाद मानने और तस्लीम करने के लिए हम तैयार होंगे। जाहिर है कि ये बहुत ही मादा परस्ताना, जाहिर परस्ताना, दुनियादाराना नजरिया है। हमें और आपको खुसूसियत के साथ इस्लाम से निस्बत रखने वाले तमाम लोगों को इस बात की जरूरत है कि वो अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा लायहा, सबसे बड़ा दस्तूर और तरबियत का सबसे बड़ा सरचश्मा अल्लाह की किताब, नबी की सुन्नत और हजरात साहब किराम की सीरत में रखें, तस्लीम करें, तलाश करें, ढूंढें और उसके मुताबिक अपनी जिंदगियों में इस्लाह करने की कोशिश करें। आज का जो उन्वान है, फिक्र आखिरत और उसके तकाजे, हम सब इस बात के मोहताज हैं कि आखिरत की फिक्र करें और उसके तकाजों को पूरा करके मंजिल कामयाबी की जो है वहां तक पहुंचने में वाकई कामयाब हो सके। इस मौजू को इसीलिए जिम्मेदारों ने मुकर्रर किया है या इसे तय किया है ताकि हम सब अपनी तरबियत कर सकें, हम सब आखिरत की फिक्र कर सकें। आखिरत की फिक्र करने के लिए सिर्फ जबानी जमा खर्च नहीं बल्कि उसके उसूलों पर चल सकें और जिस तरह से उसके तकाजे हैं उसे पूरे करने के बाद ही हम आखिरत की कामयाबी हासिल कर सकते हैं, इसलिए हम और आपको इस बात की तरबियत मिले, ये हमारे जिम्मेदारों की सोच है जिसकी बुनियाद पर इस उन्वान का इंतखाब अमल में आया। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, जैसा कि हमने शुरू में अर्ज किया कि दो पहलुओं पर मजमूई तौर पर ये बात आपके सामने रखी जाएगी और उसके अंदर जिम्मी बातें इंशाअल्लाह तबारक व तआला पेश होंगी। फिक्र आखिरत और उसके तकाजे अगर हम कहें तो आखिरत किसे कहते हैं, आखिरत किसे कहते हैं, हमें ये जान लेना जरूरी है और फिर जानने के बाद आखिरत पर ईमान रखना जरूरी है। और ये इसलिए जरूरी है क्योंकि आखिरत पर ईमान का तस्किरा या आखिरत की याद दहानी या आखिरत के हवाले बहुत सारे आमाल सालिहा की तरगीब के मौकों पर और ऐसे ही बहुत सारे मुनकरात, मासी और गुनाहों से तरहीब और तंबीह और आगाही के मौके पर अल्लाह तबारक व तआला की किताब में और ऐसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में आखिरत को याद दिलाया गया है, आखिरत को याद दिलाया गया है। ये इसीलिए याद दिलाया जा रहा है ताकि हमारा ये इस बात पर यकीन पुख्ता हो जाए कि ये दुनियावी जिंदगी जो गुजर रही है ये अबदी नहीं है, दायमी नहीं है, सरमदी नहीं है। इसके अंदर जो कुछ भी वसाइल हमारे सामने हैं ये वसाइल भी दायमी नहीं है, ये सारे वक्ती तौर पर हमें मिले हैं और ये अल्लाह तबारक व तआला का एक मुकर्रर करदा वादा है, उसके बाद ये सारा निजाम बरहम बरहम हो जाएगा। इसलिए हम उस असल जिंदगी के लिए तैयारी करें जिसको आखिरत कहा जाता है। मेरे भाइयों, आखिरत को आखिरत इसलिए कहा जाता है, आखिरत उर्दू का लफ्ज नहीं बल्कि अरबी का है, लेकिन उर्दू में इस्तेमाल इस लफ्ज का कई एतबार से है। हर आदमी अव्वल के मुकाबले में आखिर को जानता है कि आखिर बाद वाले को कहा जाता है, आखिरत भी उसी माने में है यानी बाद में आने वाली चीज। आखिरत ये दुनिया के मुकाबले में है, आखिरा ये ऊला के मुकाबले में है यानी पहले वाले के मुकाबले में, बाद वाली जिंदगी, जल्दी वाली जिंदगी, सामने वाली जिंदगी, करंट जिंदगी के मुकाबले में बाद वाली जिंदगी,
पहले वाली जिंदगी के मुकाबले में बाद वाली जिंदगी, तो आखिरत असल में दुनिया के मुकाबले में है। इसलिए अद्दुनिया वल आखिरा, अद्दुनिया वल आखिरा कुरान करीम की आयात में हदीस में, तो दुनिया के मुकाबले में आखिरत है, क्योंकि दुनिया पहले है हमारे सामने जिसे हम गुजर रहे हैं, और अब इसके बाद वो जिंदगी आएगी, इसलिए बाद की वजह से उसका नाम आखिरत। दुनिया दुनू से है जिसके माने कुर्बत के होते हैं, तो दुनिया को दुनिया इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें बसने वालों के एतबार से ये करीब, इसमें पैदा होने वालों के एतबार से ये दुनिया करीब। जाहिर है कि हमने जब आंखें खोली, हमने जब दुनिया में जिंदगी पाई अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से, तो हमारे सामने जो सबसे पहली चीज आई वो दुनिया आई, दुनिया करीब थी हमसे, जबकि आखिरत जो है वो इसके बाद है, इसलिए उसे आखिरत कहा जाता है। इसी तरीके से ऊला भी कहा गया, दुनिया को ऊला भी कहा गया। मेरे भाइयों, इसके मुकाबले में आखिरत है जो बाद में आने वाली जिंदगी है। ऐसे ही आजीला यानी जल्दी वाली जिंदगी, जो बिल्कुल करंट हमारे सामने है, ताजा हमारे सामने है, ये जिंदगी है, इसको आजीला कहा अल्लाह तबारक व तआला ने, और इसके बाद आने वाली जिंदगी को अल्लाह तबारक व तआला ने आखिरत कहा। कल्ला बल तुहिब्बून अल आजिलत व तदरून अल आखिरा, तुम लोग मोहब्बत करते हो, बहुत ज्यादा लगाव रखते हो जल्दी वाली जिंदगी से, ये जो ताजा जिंदगी करंट जिंदगी तुम्हारे सामने है इसे तुम मोहब्बत करते हो, और जो बाद में आने वाली जिंदगी है उसे तुम यूं ही छोड़ देते हो, गफलत का शिकार हो जाते हो। तो बहरहाल ये तो हो गई बात सरसरी तौर पर आखिरत के, सरसरी तौर पर माने के सिलसिले में। ये लफ्जी माना है, ये अरबी जबान के एतबार से माना है, लेकिन अगर हम आखिरत का इस्तिलाही माना समझें, इस्तिलाही माना, तो आखिरत का माना क्या होता है, या आखिरत पर ईमान लाने की बात जब कही जाती है तो फिर आखिरत पर ईमान लाने का माना क्या होता है, किस चीज पर ईमान लाएंगे तो आखिरत पर ईमान कहलाएगा। मेरे भाइयों, कुरान करीम की आयात में, ऐसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में जो नुसूस है, जो दलायल है, उससे एक बात बार बार वाजे होती है कि दुनिया के मुकाबले में जो अगली जिंदगी है वो आखिरत की जिंदगी है, और इस जिंदगी और आखिरत की जिंदगी के बीच में एक फासला है जिसको बरजख कहा जाता है। ये अरसा किसी का कम है, किसी का ज्यादा है, किसी का बहुत ज्यादा है, किसी का बहुत कम है, और ऐसा भी हो सकता है किसी का, किसी को बरजख मिले ही ना, ऐसा भी मुमकिन है। यानी आज जिनकी मौत अब तक हो चुकी है और वो अभी कयामत कायम होने से पहले पहले जिस मरहले में है उसे बरज़ख कहा जाता है। वमिन वराइहिम बरज़खुन इला यौमि युबअसून, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है इन मर जाने वालों के बाद एक बरज़ख है, यानी एक आड़ है। ये कब तक रहेगा ये आड़? इला यौमि युबअसून, उस दिन तक रहेगा जिस दिन उन्हें दोबारा जिंदा किया जाएगा। तो दोबारा जिंदा किए जाने वाला दिन, जब अल्लाह तबारक व तआला इस जिंदगी के बाद मौत हो जाएगी, मौत किसी भी शक्ल में आए, और उसके बाद उस वक्त तक जब तक कयामत कायम नहीं हो जाती, उस वक्त तक का जो मरहला है, जो पीरियड है, वक्फा है, उसको बरज़ख कहते हैं। और उसके बाद जब अल्लाह तबारक व तआला कयामत कायम कर देगा, कौन सी कयामत? बड़ी कयामत, अल कयामतुल कुबरा, उसके मुकाबले में छोटी कियामत है, अल कियामत सुगरा, छोटी कियामत। छोटी कियामत कहते हैं इंसान की मौत को, मेरी मौत आ जाए, आपकी मौत आ जाए, बहुत सारे लोग दुनिया से मर चुके हैं, मौत के घाट उतर चुके हैं, दुनिया से जा चुके हैं, तो जिसकी मौत हो चुकी है उसकी कियामत आ चुकी है, लेकिन वो कियामत बड़ी कियामत नहीं है, छोटी कियामत है। वो जो कियामत है वो छोटी कियामत है, लेकिन बड़ी कियामत उस वक्त कायम होगी जिसके कायम होने पर सारी दुनिया, मेरे भाइयों, सारी की सारी दुनिया खत्म हो जाएगी, पूरा निजाम दरहम बरहम हो जाएगा, जिसका नक्शा अल्लाह तबारक तआला ने अपने कलाम की बहुत सारी आयात में खींचा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी अहादीस में उसकी बहुत सारी बातें बयान फरमाई हैं। तो हर आदमी जिसकी मौत होती है उसकी कियामत कायम होती है। उलमा लिखते हैं फकुल्लु मन मात फकद कामत कियामतुहु, जो भी मरा हकीकत में उसकी कियामत कायम हो गई, ये छोटी कियामत है। और उसके मरने के बाद अब ये बरज़ख की जिंदगी है, बरज़ख का पीरियड है, कब्र में दफनाया जाए तो भी, ना दफनाया जाए तो भी, हर सूरत में
उसे बरज़ख की जिंदगी में कहा जाएगा, यहां तक कि दोबारा अल्लाह तबारक व तआला उसे जिंदा करे, उसे दोबारा अल्लाह तबारक व तआला जिंदा करे। जब जिंदा करेगा तो वो जिंदगी आखिरत की जिंदगी कहलाएगी, वो जिंदगी आखिरत की जिंदगी कहलाएगी। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है कि दो मौतें हैं और दो जिंदगियां हैं। आमद तनस नतैनी व अहयैन तनस नतैन, ए परवरदिगार तूने हमें दो जिंदगी अता फरमाई और हमें तूने दो मौतें दी, दो जिंदगियां दी, दो मरतबा जिंदा किया और दो मरतबा हमें तूने मौत दी बाद डाला। मेरे भाइयों, हमने जब दुनिया में आंखें खोली उससे पहले हमारा वजूद नहीं था, उसी अदमे वजूद को अल्लाह तबारक तआला ने मौत कहा, मौत कहा यानी अदमे वजूद। उस अदमे वजूद के बाद फिर हमारा वजूद हुआ, हम पैदा हो गए, हम दुनिया में आए, हमने आंखें खोली, पले बढ़े, जवान हुए। जिस मरहले तक भी अल्लाह तबारक तआला ने हमारी जिंदगी लिखी थी उस मरहले तक हम पहुंचे, तो वो पहले वाली जो पहला वाला जो मरहला है वो आदम का मरहला है, तो वो एक मौत है। और उसके बाद जब हम जिंदा हुए, जिंदगी हुई, पैदा हुए, ये पहली जिंदगी है, वो पहली मौत और ये पहली जिंदगी। और अब इसके बाद जब दोबारा मौत आएगी, जब मौत आएगी तो वो दूसरी मौत होगी, तो क्या होगी, वो दूसरी मौत होगी। और उसके बाद जब हम आखिरत में दोबारा जिंदा किए जाएंगे तो वो हमारी दूसरी जिंदगी होगी और वो दायमी जिंदगी होगी, पायदार जिंदगी होगी, खैर के साथ हो तब भी और शर के साथ हो तब भी, दोनों सूरतों में वो जिंदगी आखिरी जिंदगी होगी, फाइनल जिंदगी होगी, अबदी जिंदगी होगी। उसे अल्लाह तबारक तआला ने अल हयावान कहा कुरान करीम के अंदर, यानी आखिरत वाली जिंदगी हयावान होगी, यानी हमेशा हमेशा की जिंदगी वाली जिंदगी होगी। अब उसके बाद मौत नहीं आएगी, बल्कि मौत जो आती रही है दुनिया में अल्लाह के बंदों के पास, उस मौत को भी मौत के घाट उतार दिया जाएगा, उसके बाद मौत नहीं आएगी। खुलूदुल्ला मौत ऐलान कर दिया जाएगा कि अब हमेशा हमेश जिंदगी है, मौत नहीं आने वाली है। तो बहरहाल आपसे जो बात अर्ज करनी है वो ये है कि अब हम ये देखें कि आखिरत इस्तिलाह किताबुल्लाह और इस्तिलाह सुन्नत में किसे कहा जाता है। जब हम आखिरत कहते हैं किस एतबार से, ईमान के छह अरकान में से एक रुकन की हैसियत से, है कि सब जानते हैं कि ईमान के छह बुनियादी अरकान है, आमंतु बिल्लाह व मलाइकतिही, है कि नहीं, या हजरत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो रिवायत जो हदीस जिब्रील कहलाती है, उसके एतबार से पढ़ें तो अंतु मिना बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबिही व रुसुलिही व बिल यौमिल आखिरी व बिल कदर खैरिही व शर्रिही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि छह चीजों पर ईमान लाना ईमान कहलाता है, अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उसके रसूलों पर, उसकी किताबों पर, योम आखिरत पर और अच्छी बुरी तकदीर पर। ये योम आखिरत पर जो ईमान लाने की बात आई है, जो ईमान के छह अरकान में से एक बुनियादी रुकन है, सुतून है, ये क्या है, आखिरत हम किसे कहेंगे? तो इस बारे में तफसील से समझें कि लफ्जी तौर पर तो आखिरत दुनिया के मुकाबले में है अरबी जबान के एतबार से, लेकिन इस्तिलाह अकीदा में, इस्तिलाह किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल में आखिरत नाम है मौत का। मौत हमारी और आपकी जो मौत आएगी, ये मौत, छोटी मौत, छोटी कियामत मौत, ये मौत आएगी, इस मौत के बाद हम कब्र में दफना दिए जाएंगे या नहीं दफनाया जाएंगे, नहीं भी दफनाए जाएंगे तो उस पीरियड में, यानी मरने के बाद दोबारा उठाए जाने के बीच में, जो भी अल्लाह तबारक व तआला से ईमान वालों को, सालिहीन को, नेककारों को जो भी अल्लाह की तरफ से नेमतें मिलेंगी, जो भी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उन पर रहमतें उतरेंगी, उस पर ईमान रखना, मौत के पर यकीन होना और मरने के बाद वाली जिंदगी में, बरज़ख वाली जिंदगी में ईमान वालों को नेमतें रहमतें मिलने पर यकीन रखना, और कुफार मुशरिकीन बदअमल मुनाफिकीन और ऐसे ही फासिकों के ऊपर जो अल्लाह तबारक व तआला का अजाब आएगा, उनकी रूहों पर भी होगा ये सब और उनके जिस्मों पर भी होगा ये सब, कैसे होगा इसका इल्म अल्लाह तबारक व तआला को है। इस पर यकीन रखना कि बदअमलों को अल्लाह तबारक व तआला कब्र के अंदर या मरने के बाद भी सजा देगा। उसके बाद मेरे भाइयों, उसके बाद हमारा ये अकीदा भी होना चाहिए,
कि हम अल्लाह तबारक अल्लाह के हुक्म से पहले सूर के साथ सारी दुनिया फना हो जाएगी, जो जितने भी जानदार होंगे सब के सब मौत के घाट उतर जाएंगे, इस तरह ये बड़ी वाली कयामत कायम हो जाएगी और सारे लोग सारे जानदार खत्म कर दिए जाएंगे, दुनिया का निजाम दरहम बरहम हो जाएगा। फिर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से सूर फूंका जाएगा और उसके नतीजे में मेरे भाइयों मुर्दे इंसान जिन्नात सब क्या होंगे, अपनी अपनी कब्रों से निकलकर या जहां जहां वो होंगे वहां से निकलकर महशर की तरफ हाजिर होंगे। तो ये बास बादल मौत मरने के बाद दोबारा उठाए जाने पर यकीन रखना, इस बात पर ईमान रखना, और उसके बाद जब हश्र में जिंदा हो जाएंगे, हश्र में जमा हो जाएंगे, तो ये हश्र के जमा होने पर यकीन रखना कि मैदान हश्र में हम सब जमा किए जाएंगे। वयौमा युहशरु अअदाउल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि अल्लाह के दुश्मन जमा किए जाएंगे, तो अल्लाह के दुश्मनान जमा किए जाएंगे, तो अल्लाह तबारक व तआला के महबूबीन भी, अल्लाह तबारक व तआला के दोस्त और औलिया भी, ईमान वाले भी जमा किए जाएंगे। मेरे भाई इस पर हमारा यकीन होना चाहिए। उसके बाद हमारा इस बात पर यकीन हो, इस बात पर ईमान हो कि अल्लाह तबारक व तआला सबसे हिसाबों किताब लेगा, सबसे हिसाबों किताब लेगा, हिसाब होगा सबका, मुहासबा होगा, पूछताछ होगी, इस पर हमारा यकीन होना चाहिए। उसके बाद हिसाबों किताब के बाद अल्लाह तबारक व तआला जन्नत के मुस्तहिकीन को जन्नत अता फरमाएगा, जन्नत की सारी नेमतें अता फरमाएगा, हत्ता की जन्नत की सबसे बड़ी या जन्नतियों के लिए सबसे बड़ी नेमत, ईमान वालों के लिए सबसे बड़ी नेमत अल्लाह तबारक व तआला का दीदार होगा, वो भी अल्लाह तबारक व तआला ईमान वालों को अता फरमाएगा। और ऐसे ही गुनहगारों को, बदअमलों को, ऐसे कुफ्फार मुशरिकीन को, खासकर कुफ्फार मुशरिकीन को हमेशा हमेश के लिए जहन्नम नसीब कर देगा। जहन्नम पर यकीन रखना, जन्नत अल्लाह तबारक व तआला की रहमत है जिसके जरिए अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर रहम फरमाएगा, और जहन्नम अल्लाह तबारक व तआला का अज़ाब है जिसके जरिए से अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को अज़ाब देगा। और फिर उसके बाद जन्नत जहन्नम में अपने अपने अमल और ईमान के मुताबिक जब लोग दाखिल हो जाएंगे, उसके बाद वो जिंदगी अबदी जिंदगी हो जाएगी। इस पूरे फैसले के, पूरे फैसले फैसले के मरहले में पूरे तौर पर अदल इंसाफ का तकाजा महफूज रखा जाएगा, एक जर्रा किसी पर जुल्म नहीं किया जाएगा। इस तरह से अल्लाह तबारक व तआला सरापा अदल के साथ, सरापा अदल के साथ अपने बंदों के साथ के दरमियान फैसला फरमाएगा। इन तमाम चीजों पर हमारा ईमान होना चाहिए। फिर उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला जब जन्नती जन्नत में और जहन्नमी जहन्नम में दाखिल हो जाएंगे, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मौत को एक कब्ज मेढ़े की शक्ल में लाया जाएगा, और उसके बाद ऐलान होगा, जन्नती चेहरा अपने सर उठा करके देखेंगे, ऐलान होगा, जहन्नमी अपने सर उठा करके देखेंगे, और उसके बाद उस मेढ़े की शक्ल में किए गए, उस मेढ़े की शक्ल में कर दी गई मौत को, जो हम आपके पास भी आएगी, उसको भी जब्त कर दिया जाएगा, और ऐलान होगा खुलूदुल्ला मौत, हमेशा हमेशा अब इसी हालत में रहना है, मौत नहीं आनी है। ऐसे ही जन्नतियों के लिए ऐलान कर दिया जाएगा, अब इसी हालत में जन्नत और जन्नत की निवेश वहां नेमतों में तुम्हें हमेशा रहना है, ला मौत, तुम्हें मौत नहीं आएगी। ये बहुत सरसरी तौर पर हमारा ईमान बिल योमिल आखिर का माना क्या होता है। जब हम कहते हैं आखिर पर ईमान है, तो मौत से लेकर ये सारे मरहले का हमें यकीन होना चाहिए, ईमान होना चाहिए। इसी तरह से कयामत, जो बड़ी वाली कयामत कायम होगी, अल कयामतुल कुबरा, उस कयामत के कायम होने से पहले बहुत सारी छोटी छोटी निशानियां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई हैं, कुरान करीम में कुछ चीजें बयान की गई हैं, और 10 बड़ी बड़ी निशानियां अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीसों में, अपनी सुन्नत में बयान किए हैं, किया है, वो सारी निशानियां पूर्व कयामत की छोटी बड़ी वो बिल्कुल वैसे ही मेरे भाइयों जैसे कुरान करीम में या सुन्नत में उनका बयान हुआ है, मिन वान पेश आएंगी, उन पर भी हमारा यकीन होना चाहिए। ये सारी चीजें आखिरत पर ईमान में शामिल है। अब इसमें से किसी भी चीज का इनकार करने वाला आखिरत पर ईमान ना रखने वाला करार पाए, कोई शख्स मौत को ना माने, कोई शख्स मेरे भाइयों हिसाब किताब को ना माने, कोई शख्स मरने के बाद दोबारा उठाए जाने पर यकीन ना रखे,
कोई शख्स बरज़ख के अज़ाब पर यकीन न रखे, या कोई शख्स बरज़ख में होने वाली नेमतों पर यकीन न रखे, या जन्नत जहन्नम के बारे में यकीन न रखे, या इस तरह से कोई और जुज़वी कुल्ली इन्हिराफ उसके यहाँ पाया जाता हो, तो ऐसी सूरत में उसका ईमान आखिरत पर नहीं होगा उस तरह से जिस तरह से होना चाहिए। या तो पूरे तौर पर वो आखिरत का मुनकिर करार पाएगा, या आखिरत के बाद में उसे गुमराह और मुनहरिफ करार दिया जाए। ये हो गई बात मेरे भाइयों आखिरत पर ईमान के सिलसिले में। आखिरत पर ईमान का माना ये होता है। अब आइए जरा चंद आयतें जो आपके सामने पढ़ी गई है उनका तस्करा हो जाए, ताकि ये बात वाजे हो जाए कि आखिरत पर ईमान क्या है और आखिरत पर आखिरत की फिक्र क्या होती, ये बात भी वाजे हो जाए और फिर उसके तकाजे पर बात करेंगे इंशाल्लाह तबारक तआला। और हमने जैसा कि अर्ज किया कि कुरान करीम की आयतें भरी पड़ी है आखिरत के सिलसिले में, और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीसों में जा बजा आखिरत को याद दिलाया गया है। बल्कि एक अजीब गरीब बात यह है इस हवाले से कि कई एक आयतों में और कई एक हदीसों में तो नबी करीम अल्लाह तबारक तआला ने और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान बिल योमिल आखिर को ईमान बिल्लाह का साथी बना दिया, यानी ईमान बिल्लाह के जिक्र के साथ सिर्फ आखिरत पर ईमान का तस्किरा किया गया है। ईमान का अल्लाह ताला पर ईमान का तस्किरा और उसके साथ में बकिया तमाम चीजों को छोड़कर किसका तस्किरा है, ईमान बिल योमिल आखिर का, आमिर आखिरत पर ईमान का तस्किरा किया गया, यानी अल्लाह पर ईमान और आखिरत पर ईमान को ही बयान किया गया है और साथ में बयान किया गया है। ये इस बात की दलील है कि आखिरत पर ईमान का मकाम कितना ऊंचा है, कि आखिरत पर ईमान रखना ये अल्लाह तबारक तआला पर ईमान रखने का करीम है, उसका साथी है, उसका हमजोली है। तो अल्लाह पर ईमान रखना कितना जरूरी मेरे भाइयों, बस यूं ही समझे कि बिल्कुल वैसे ही अल्लाह तबारक तआला के तय करदा मुकर्रर करदा निजाम के मुताबिक आखिरत पर ईमान रखना जरूरी है। मुशरिकीन मक्का, कुफारे मक्का है ना माजी में, और आज बहुत सारे मुल्हिदीन, बहुत सारे जनादिका और बहुत सारे अकलानी जो अपने आप को बहुत ज्यादा ज़हीन फतीन और लॉजिक वाला दानिश्वरी वाला समझते हैं, ऐसे लोगों ने आखिरत के बाद में बहुत सारी चीजों का इनकार किया है। हमें उन तफसीलात में नहीं जाना है, वरना खुद अपने आप में वो एक मौजू है और उन तफसीलात में जाने से काफी कुछ वक्त चला जाएगा। हमें तरबियती तौर पर इस मौजू के दूसरे दो पहलुओं पर गौर करना है मेरे भाइयों। बात ही चल रही है फिक्र आखिरत, तो आखिरत के हवाले से चंद आयतें आपके सामने पढ़ी गई हैं। अल्लाह तबारक तआला एक आयत करीमा में इस बात का खुसूसी तज़किरा कर रहा है, फिक्र आखिरत का तज़किरा, यानी आखिरत की फिक्र होनी चाहिए और हमारा हाल यह है कि हम आखिरत की फिक्र से बिल्कुल गफलत का शिकार है। अल्लाह तबारक तआला फरमाता है, हमारी हालत ज़ार को बयान करता है, हमारे रवैये को अल्लाह तबारक तआला नकल फरमाता है और अल्लाह फरमाता है या लमूना बाहिरम मिनल हयाति दुनिया वहुम अनिल आखिरति हुम गाफिलून। अल्लाह फरमाता है ये लोग तो सिर्फ और सिर्फ दुनिया की जाहिरी चमक दमक जानते हैं, ये लोग इनकी हालत ये है, मेरे बंदगान की हालत ये है, इल्ला माशाल्लाह। अल्लाह फरमाता है ये लोग सिर्फ और सिर्फ दुनिया की जाहिरी चमक दमक को, इसकी रंगीनी को जानते हैं, मसला आखिरत का रहा तो वहुम अनिल आखिरति हुम गाफिलून, आखिरत से तो ये लोग बिल्कुल गाफिल, यक्सर गाफिल है, आखिरत की कोई फिक्र नहीं, आखिरत की याद नहीं, आखिरत के सिलसिले में कोई भी पेशरफ्त नहीं, कोई तैयारी नहीं, तकाजों को बरूए कार लाने की कोई फिक्र नहीं इनके पास मौजूद। तो ये दरअसल अल्लाह तबारक तआला की रहमत है, उसका फजल है कि वो हमें आगाह कर रहा है कि हम आखिरत से गफलत का शिकार हैं, हम दुनिया में बहुत ज्यादा मशगूल हैं, दुनिया की रंगीनी को जानते हैं, इसकी जाहिरी चमक दमक को, इसके जर्क बर्क को, इसके रंग रोगन को हम बहुत ज्यादा देखते हैं, इसी में पड़े रहते हैं। मेरे भाइयों या लमूना, हमें इल्म है, हमें पता है, हमें मालूम है, तो क्या मालूम है, दुनिया की जाहिरी रंगत की मालूमात, ये कर ले, ये बना ले, ये तैयारी कर ले, ऐसा हो जाए, वैसा हो जाए, ऐसा स्टेटस हो जाए, ऐसा मकाम हो जाए,
दुनिया में हमारी हैसियत ऐसी मान ली जाए, यही सबसे बड़ी कामयाबी हमने समझ लिया। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है आखिरत से ये लोग बिल्कुल गाफिल हैं। मेरे भाइयों, आखिरत के हवाले से मौत का तज़किरा अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, और मौत से ही आखिरत की शुरुआत होती है, मौत से आखिरत की शुरुआत होती है। आदमी की मौत हुई तो समझ लीजिए कि उसकी आखिरत की शुरुआत हो गई। और इसीलिए हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी हदीस के अंदर इरशाद फरमाया, और आप जानते हैं इस वाक्य का मशहूर वाकया है, और ये भी आखिरत की फिक्र से ताल्लुक रखता है, आखिरत की याद से ताल्लुक रखता है। उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आपके साथी सहाबा किराम बयान फरमाते हैं, कहते हैं कि हजरत उस्मान गनी किसी और मौके पर नहीं रोते थे उतना जितना किसी को दफनाने के लिए जब कब्रिस्तान लेकर के जाया जाता था और आप शरीक होते थे तदफीन के उस अमल में, तो आप जितना जारो कितार, जितना गिरिया करके आप उस वक्त रोते थे उतना आप किसी और मौके पर नहीं रोते थे। आपके सामने जन्नत का तस्किरा हो, आप नहीं इतनी ज्यादा मेरे भाइयों भावुक होते थे। आपके सामने जहन्नम का तस्किरा किया जाए तब भी आप उतना भावुक नहीं होते थे, लेकिन जब आप किसी को दफनाने के लिए कब्रिस्तान जाते थे और कब्रिस्तान में पहुंचकर कब्र में दफनाए जाने की तैयारियां चल रही होती थी, और उस दरमियाने इंतजार में, उस वक्त इंतजार में हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के आंखों से आंसू जारी होते थे, आपके दाढ़ी के बाल तर हो जाया करते थे आंसू से। लोगों ने पूछा उस्मान गनी क्या बात है, आपको यहां जितना रोते हुए देखा जाता है उतना आपको किसी और मौके पर रोता हुआ नहीं देखा जाता, क्या बात है, क्यों आप इतना रोते हैं इस मौके पर जब किसी को दफनाने के लिए लाया जाता है। हजरत उस्मान गनी ने फरमाया इन्नल कब्र अव्वल मंजिल मिन मनाजिल आखिरा फइन नजा मिनहु अल अब्द फमा बादहु अयसरु मिनहु कमा क़ाल रज़ियल्लाहु अन्हु। हजरत उस्मान गनी ने कहा मसला यह है साथियों कि कब्र जो है आखिरत की मंजिलों में से सबसे पहली मंजिल है। मौत हुई उसके बाद पहली मंजिल क्या है, वो गढ़ा 2 फीट चौड़ा 6 फीट लंबा और 4 से 6 फीट गहरा, इसी कब्र की मंजिल में सबसे पहले इंसान को आना होता है। उसके बाद तदफीन होती है, फिर मुनकर नकीर के सवाल जवाब है, उसके बाद ईमान और अमल के एतबार से उसकी अच्छी बुरी हालत होती है, फिर उसके बाद बास होगा, अल्लाह के सामने पेशी होगी, हिसाब किताब होगा, जन्नत जहन्नम के फैसले होंगे, नेमत और अजाब के बीच में इंसान होगा। फरीकुन फिल जन्नति व फरीकुन फिस सईर, एक टोली दुनिया वालों की दहकती हुई जहन्नम का हकदार बन जाएगी, दूसरी टोली दुनिया वालों की, मेरे भाइयों जन्नत की बेशुमार नेमतों की मुस्तहिक है। इसलिए मुझे बहुत रोना आता है, इसलिए कि इसी कब्र की पहली मंजिल का मसला है कि अभी दफनाने के बाद जब यहां से हटेंगे हम और मुनकर नकीर सवालात के लिए हाजिर होंगे, पूछताछ के लिए हाजिर होंगे, अगर बंदा इस पहली मंजिल में नजात पा गया, कामयाब हो गया, सवालात के जवाब दे करके मुतमईन कर बैठा, कर चुका, तो फिर आगे वाली मंजिलें उसके लिए आसान हो जाएंगी, हश्र आसान होगा, हिसाब आता आसान होगा, अल्लाह तबारक व तआला के सामने पेशी आसान होगी, आमाल सालिहा का जखीरा उसके पास होगा, ईमान होगा, इसलिए वो आगे की मंजिलें तय करता चला जाएगा। और अगर ये मंजिल मुश्किल हो गई, यहां बंदे को नजात न मिली, अल्लाह तबारक व तआला के अजाब के फरिश्तों ने घेर लिया और जो कुछ सजा होनी चाहिए अल्लाह की तरफ से उस सजा का मुस्तहिक ठहरा दिया, बना दिया, सजा दे दी, तो याद रखो कि बात की मंजिलें अशद्द मिनहु बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगी, बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगी बात की मंजिलें। इसलिए मुझे कब्रिस्तान में दफनाने के लिए जब आना होता है तो मुझे पहली मंजिल की याद आती है। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने सुना है, अल्लाह के नबी ने इस तरह की बात बयान फरमाई। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, तो आखिरत का मसला यही पेचीदा है कि हम पहले ये समझे कि आखिरत क्या है, उसकी फिक्र करने की जरूरत है, उसे जानने की जरूरत है। अल्लाह के कलाम की दूसरी आयत करीमा अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत वइन्नमा तुवफ़ौन उजूरकुम यौमल क़ियामा फमन ज़ुहज़िहा अनिन नारी वउदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल ग़ुरूर।
सुन लो मेरे भाइयों, सुन लो, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है, हर नफ्स को, हर जान को मौत का मजा चखना है। और तुम लोग कल क्यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला के यहां अपने किए का पूरा पूरा बदला दे दिए जाओगे। तुम में से हर एक को अपने किए का पूरा पूरा बदला, तू फौना उजूरकुम यौमल क़ियामा, हर एक को मौत का मजा चखना है। और हर एक को मरने के बाद जब हाजिरी होगी अल्लाह के सामने तो सबको पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, फमन यअमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा वमन यअमल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा। अच्छाई होगी अपनी आंखों से आदमी देखेगा, बुराई होगी बदी आदमी अपनी आंखों से देखेगा। इन खैरन फखैर व इन शर्रन फशर, अगर अच्छाई होगी तो अच्छाई और बुराई होगी तो बुराई। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है हर आदमी को अपने किए का पूरा पूरा बदला दे दिया जाए। उसके बाद अल्लाह के नबी अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, फमन ज़ुहिया अनिल नार फउदखिलल जन्ना। अब हर एक को उसका बदला मिल गया, उसके किए का की जगह सजा उसे मिल गई। आगे क्या होगा? आगे असल फैसला, असल कामयाबी क्या है? जिसे जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में उसे दाखिल कर दिया गया, जन्नत में दाखिल होने की सआदत मिल गई और जहन्नम से उसे बचा लिया गया, फकद फाज, यकीनन वो कामयाब हो गया। असल कामयाबी क्या है अल्लाह तबारक व तआला की नजर में? जन्नत से सरफराजी और जहन्नम से नजात, ये असल कामयाबी है। न दुनिया है, न दौलत है, न ओहदे हैं, न मनसब है, न सियासत है, न इख्तदार है, ना मेरे भाइयों दुनियावी स्टेटस और मकाम, ना नाम है, ना शोहरत है, ना चर्चा है, कोई चीज अल्लाह तबारक व तआला की निगाह में कामयाबी की नहीं है। कामयाबी की अलामत और कामयाबी का ऐलान अल्लाह तबारक व तआला ने जो किया है वो ये है कि बंदे को अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़्ल व करम से अपने ईमान और अमल सालेह की बुनियाद पर जहन्नम से बचा लिया जाए और जन्नत का मुस्तहिक बना दिया जाए। फकद फाज, यकीनन वो फौजुल फाइजुल मराम है, यकीनन वो कामयाब। वमल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और ये दुनियावी जिंदगी जिसको हमने गुजारा है और गुजार रहे, अल्लाह फरमाता है ये तो महज धोखे का सामान, धोखे का सामान है। आदमी बहक जाता है, आदमी भटक जाता है इसकी रंगीनियों में, इसके जर्क बर्क में। मेरे भाइयों इंसान की निगाहें खीरा हो जाती है, इंसान का दिल लग जाता है, इंसान अल्लाह से, उसके रसूल से, उसके दीन से, आखिरत से, हिसाबो किताब से, जन्नत और जहन्नम की फिक्र से पूरे तौर पर गाफिल हो जाता है। ये दुनिया धोखे में डाल देने वाली चीज है। अल्लाह तबारक व तआला ने उसका नक्शा खींचते हुए, आखिरत का नक्शा खींचते हुए इरशाद फरमाया, या अय्युहन नास तक्कू रब्बकुम, ए लोगो अपने परवरदिगार का तकवा अख्तियार करो, अपने परवरदिगार के अजाब से बचने के लिए दीवार खड़ी कर लो, नेक अमल के जरिए से, सच्चे ईमान के जरिए से, खालिस इत्तिबाए सुन्नत के जरिए से अपने अजाब, अपने और अपने परवरदिगार के अजाब के दरमियान दीवार खड़ी कर लो। मेरे भाइयों ये अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है। क्यों? इन ज़लज़लत सआती शिय्युन अज़ीम, इसलिए कि कयामत का जलजला, कयामत का भूचाल कैसा होगा? शय्युन अज़ीम, बहुत खतरनाक चीज होगी, बहुत संगीन चीज होगी, बड़ी संगीन चीज होगी। यौम तरौनहा, अल्लाहु अकबर, अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया? कयामत को जब तुम देखोगे, यौम तरौनहा, जब तुम क़यामत को देखोगे, उस दिन तुम क़यामत को जब देखोगे, तज़हलु कुल्लु मुर्ज़ियातिन अम्मा अर्ज़अत, हर दूध पिलाने वाली माँ अपने दूध पीने वाले बच्चे से गाफिल हो जाए। इतनी संगीन होगी मेरे भाइयों वो सूरत हाल, इतना संगीन होगा वो मौका, तज़हल ज़ुहूल का शिकार हो जाए। यानी इसको कहते हैं ना, आदमी हवास बाफ्ता हो जाए, उसके हवास काम ना कर रहे हो, उसका दिमाग ना चले, उसकी सूझबूझ काम ना करे, एक दूध पिलाने वाली मां अपने दूध पीने वाले बच्चे से भी गफलत का शिकार हो जाए।
وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا, اور ہر حمل والی خاتون اپنا بچہ وضع کر دے گی. یعنی میرے بھائیوں, حالات کی سنگینی, حالات کی خطرناکی کی وجہ سے حاملہ عورتوں کے بچے پیدا ہو جائیں گے. آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى, اور آپ دیکھیں گے کہ لوگ بدمست ہیں, لوگ نشے میں دکھائی دے رہے ہیں. وَمَا هُمْ بِسُكَارَى, جبکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے. وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ, مسئلہ یہ ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ہی بہت سخت. تو یہ چند آیتیں اس لیے آپ کے سامنے پڑھی گئی, ایسی ایک دو نہیں, ایسی تو سینکڑوں آیتیں میرے بھائی. لیکن بات سمجھنے کی یہ ہے کہ اس آخرت کے حوالے سے ہمیں یہ منظر یاد رکھنا چاہیے, اس خطرناکی کا یاد کے بارے میں ہمیں بہت زیادہ فکر کرنے کی ضرورت ہے. تو ہمارا ایمان ہونا چاہیے آخرت پر. آخرت کہاں سے کہاں تک ہے, اس کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا گیا کہ یہ کیا ہے, یہ آخرت ہے. اب آئیے ذرا سا نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی چند حدیثوں کو بھی پڑھ لیں, تاکہ بات اور زیادہ روشن ہو جائے, اور زیادہ مبرہن ہو جائے, اور بات ہمارے دلوں میں بہت اچھی طرح سے بیٹھ جائے, پیوست ہو جائے. موضوع عزیزوں نے دیا, ساتھیوں نے کیا دیا, فکر آخرت اور اس کے تقاضے. یہ نقطہ یاد رکھنا ہے, فکر آخرت کیوں فکر کرنا ہے, ہم کیوں فکر کریں آخرت کی. میرے بھائیوں, ہم اتنے زیادہ بدعمل, بے عمل, اتنے زیادہ بدعقیدہ, اتنے زیادہ منکرات, سیئات, برائیوں میں, شرور میں, فساد میں ڈوبے ہوئے, صبح و شام گناہوں پر گناہ کرنے والے, ہمیں کیا کرنا چاہیے, آخرت کی فکر کرنی چاہیے. ہمارے اسلاف حضرات صحابہ کرام, حضرات تابعین, حضرات ائمہ کرام, حضرات محدثین اور فقہا کی زندگی اگر آپ دیکھیں تو آپ حیران ہو جائیں گے. آئیے تھوڑی سی بات کریں, اس صحابی کو آپ جانتے ہیں, صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ورضی عنہ, اللہ تبارک و تعالی نے ان چیدہ ہستیوں کو کتنا زیادہ نیک دل بنایا تھا, کتنا زیادہ پاک دل بنایا تھا, کتنا ستھرے ایمان والا اللہ تبارک و تعالی نے ان کو بنایا تھا. اس کا اندازہ لگاؤ, ایک صحابی اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ذرا بتائیے قیامت کب آئے گی. مت الساعت یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی. اللہ کے نبی علیہ السلام نے, ظاہر ہے کہ قیامت کب کا علم تو کسی کو نہیں ہے, قیامت آئے گی اس بات کا یقین ہونا چاہیے, لیکن کب آئے گی کوئی نہیں جانتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا جا رہا ہے کہ قیامت کب آئے گی, مت الساعت, قیامت کب آئے گی. اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس چونکہ اس کا جواب نہیں ہے, اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے, اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا, قیامت کے کب آنے کا سوال کرتے ہو, یہ تو بتاؤ کہ اس کے لیے تیاری کیا کر رکھی ہے. ماذا اعددت لها, ساتھی یہ بتا کہ قیامت کے بارے میں پوچھتا ہے, قیامت کی تیاری کیا تو نے کر رکھی. صحابی رسول نے کہا, اللہ کے نبی, ما اعددت لها کثیر صلاۃ ولا صیام ولا صدقہ, اے اللہ کے نبی, کوئی بہت زیادہ روزے تو نہیں رکھا میں نے, اس کی تیاری میں کوئی بہت زیادہ نمازیں میں نے نہیں پڑھی ہیں, میرے پاس کوئی لمبی چوڑی نماز نہیں ہے, میرے پاس کوئی بہت زیادہ روزے نہیں ہیں, میرے پاس کوئی بہت زیادہ صدقات و خیرات نہیں ہے. الا انی احب اللہ ورسولہ, لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ ایمان میرے پاس بہت عزیز ہے, ایمان میرے پاس بہت ٹھوس ہے, میرا عقیدہ توحید کا ہے, میرا ایمان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی رسالت پر ہے. کہا الا انی احب اللہ ورسولہ, یہ بات ضرور ہے کہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی محبت کرتا ہوں. میرے بھائیوں, حدیث تو آپ جانتے ہیں, اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا, ٹھیک ہے, جب تم اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہو تو پھر کوئی بات نہیں ہے, بندہ جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ کل قیامت کے دن اسے اللہ تبارک و تعالیٰ رکھے گا. بات سمجھنے کی یہ ہے, آخرت کی فکر, قیامت کی فکر صحابہ کرام کو کتنی تھی, صحابہ کرام کو قیامت کی فکر تھی, آخرت کی فکر تھی.
फिक्र आखिरत और उसके तकाजे। सहाबी रसूल ने सवाल किया कयामत कब आएगा, नबी ने फरमाया तैयारी कुछ है, कहा ज्यादा नमाज रोजे तो नहीं कर रखा है, कुछ किया है लेकिन बहुत ज्यादा नहीं किया, मेरे पास नहीं है। यहां दोनों बातें साबित हो गई, एक तो ये कि जिस तरह से हमारे असलाफ को हजरते सहाबे किराम को आखिरत की फिक्र थी, हमें भी उसी तरह से आखिरत की फिक्र करनी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा तैयारी क्या है, हमें चाहिए कि हम क्या करें, आखिरत की तैयारी करें, ये हमारी जिम्मेदारी है मेरे भाई। फिर तैयारी का हिस्सा क्या है, तैयारी का हिस्सा है अल्लाह से मोहब्बत रखें, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखें, अल्लाह पर सच्चा ईमान, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर सच्चा यकीन, बहुत ज्यादा नमाजें रोजे और सदकात ज़कात और ऐसे ही हज्जे बैतुल्ला दीगर फराइज की अंजामदही करके सुनन नवाफिल और मुस्तहबात की अंजामदही के जरिए से मेरे भाइयों अपने आप को कल क़यामत के दिन अल्लाह के सामने पेश होने के लिए तैयार कर। इस हदीस में सब कुछ का जवाब है, सारे पहलुओं का जवाब है, आखिरत की फिक्र भी है, आखिरत की तैयारी भी है और आखिरत की तैयारी के तकाजे भी है, सब बयान कर दिया अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे भाई ये हमारी भी जिम्मेदारी है कि हम क्या करें, आखिरत की फिक्र करें, उस पर ईमान और ऐसे ही उसकी फिक्र होनी चाहिए। तकाजे क्या है उस पर अभी बात हो रही है। मेरे भाइयों हजरत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक अंसारी सहाबी आए, रिवायत हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला होते हैं, हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला बयान फरमाते हैं, वो कहते हैं कि एक अंसारी सहाबी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और उन्होंने आकर के कहा अय्युल मुमिनीन अफ़ल, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे एक बड़ा अहम सवाल करना है, सवाल यह है कि मोमिनों में सबसे ज्यादा फजीलत वाला कौन है, सबसे अकलमंद वो है जो अपनी जात को अपने नफ्स को अल्लाह के हुक्म के ताबे कर दे और कल कयामत के दिन के लिए मरने के बाद की जिंदगी के लिए तैयारी करे, तो अकलमंद वो है। यहां पर जब अंसारी सहाबी ने सवाल किया कि सबसे अकलमंद मुसलमान कौन है, सबसे अकलमंद मोमिन कौन है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो खूबियों वाला, जिसके अंदर दो खूबियां पाई जाती हो, दो सिफात पाए जाते हो, वो मोमिनों में सबसे ज्यादा अकलमंद है। आज लोगों ने अकलमंदी का मेयार अलग अलग न जाने क्या क्या बना रखा है। कोई बहुत ज्यादा दुनिया कमा लेता है तो लोग कहते हैं कि बड़ा अकलमंद आदमी है, बड़ा टैलेंट आदमी है, किसी के पास बड़ी दौलत इकट्ठा हो जाती है, लोग समझते हैं इसका टैलेंट है कि इतनी दुनिया उसने बना लिया, किसी ने कोई ओहदा मनसब और सियासत में ऊंचा मकाम हासिल कर लिया, इख्तदार हासिल कर लिया, कहीं का मिनिस्टर बन गया है कि नहीं, तो लोग समझते हैं कि ये बहुत बड़े ऊंचे मकाम पर जो पहुंचा है ये उसकी ज़हानत का मसला है, ये उसकी दानिश्वरी का मसला है, उसकी दानाई और उसकी अकल सूझबूझ की वजह से यहां तक वो पहुंचा है, ये दुनिया का मेयार है। लेकिन अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी ने फरमाया दो बातें, ये दो बातें हमारी समझ में आ जाए तो फिक्र आखिरत और उसके तकाजे समझ में आ जाए। अक्सरहुम लिल मौत ज़िक्रन व अक्सरहुम लिमा बादहु इस्तेदाद, दो बातें, सबसे ज्यादा अकलमंद मोमिन कौन है, सबसे ज्यादा ज़हीन टैलेंट ईमान वाला कौन, नंबर एक ये खूबी उसके अंदर हो जो सबसे ज्यादा मौत की तैयारी करता, मौत को याद करने वाला हो, सबसे ज्यादा क्या करने वाला हो, सबसे ज्यादा कसरत से मौत को याद करने वाला हो।
अक्सरहुम लिलमौत ज़िक्रन, जो सबसे ज्यादा मौत को याद करे वो सबसे ज्यादा अकलमंद ईमान वाला है, सबसे ज्यादा टैलेंट वो भी है, सबसे ज्यादा ज़हीन, सबसे ज्यादा जीनियस ईमान वाला है। और नंबर दो, और जो सबसे ज्यादा उस मौत के बाद आने वाली जिंदगी के लिए तैयारी करने वाला हो, मौत को कसरत से याद करे, और जब मौत आ जाए तो मौत के बाद वाली जिंदगी कौन सी जिंदगी है? बरज़ख की जिंदगी है, आखिरत की जिंदगी है। बरज़ख की जिंदगी में फरिश्तों का सामना है, अदाब के फरिश्ते, रहमत के फरिश्तों का सामना है, उनका मुकाबला कैसे होगा? और फिर कयामत, बड़ी कयामत कायम हो जाएगी तो अल्लाह तबारक व तआला के सामने पेशी होगी, अव्वलीन व आखरीन के सामने ईमान का हिसाब हो रहा है, अमल का हिसाब हो रहा है, अल्लाह के हुकूक के अमाल का हिसाब हो रहा है, बंदगान के हुकूक के हिसाब के अमाल का हिसाब व किताब हो रहा है उस पेशी के लिए। मेरे भाइयों, इसको इसके लिए तैयारी करने वाला, ये दूसरी खूबी है जो एक अकलमंद और ज़हीन ईमान वाली की खूबियां हैं। मेरे भाई, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की ये प्यारी हदीस हमें सबक देती है, हमें पैगाम देती है कि हम कसरत से मौत को याद करें और बाद की, मरने के बाद वाली जिंदगी के लिए सबसे ज्यादा तैयारी करने वाले बन जाएं। दुनिया की तैयारी, सुबह की शैया तैयारी, शाम की तैयारी, जबकि आदमी जो सुबह कर चुका है उसे शाम का पता नहीं कि जिंदा रहेगा न रहेगा, जो शाम कर चुका है उसे नहीं पता कि उसे सुबह मिलेगी या नहीं मिलेगी, कुछ नहीं कहा जा सकता। तज़व्वुद मिन दुनिया फइन्नका ला तदरी इदा जन्न लैलुन हल तईशु इलल फजरी फकम मिन सहीहिन मात मिन गैरि इल्लतिन वकम मिन अलीलिन आशिकिनम मिन दहर। मेरे भाई, किसी अरबी शायर ने कुरान करीम की आयतों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों को सामने रख करके उसकी तर्जमानी अपने शेर में कर दी है। वो कहता है, तज़व्वुद मिन दुनिया फइन्नका ला तदरी, जब तक तुम्हें दुनिया की जिंदगी मिली है, ज्यादा से ज्यादा नेक ईमान सही अकीदे के साथ ज्यादा से ज्यादा आमाले सालेह जमा कर लो, ज्यादा से ज्यादा अमले सालेह इकट्ठा कर लो, गुनाहों से बचो। फइन्नका ला तदरी, क्योंकि तुम नहीं जानते, तुम्हें नहीं पता, इज़ा जन्ना लैलुन हल तईशु इलल फजरी, कि जब रात का अंधेरा छा जाएगा तो तुम सुबह फजर तक भी जिंदा रहोगे या नहीं रहोगे। क्यों? कोई सोचता है, बड़ा हत्ता कट्टा हूं मैं, मुझे कोई बीमारी नहीं, मुझे कोई आरजा नहीं, मुझे कोई रोग नहीं, मुझे ठंडी गर्मी तक नहीं लगती, मुझे क्या परेशानी है कि नहीं? किसी की मौत आनी होगी तो वो बेचारा बिस्तर पर है, वो मर जाएगा, हॉस्पिटल में वो मर जाएगा, वेंटिलेटर पर जो जिंदगी सांसें चल रही वो मर जाए, है कि नहीं? हार्ट का मरीज वगैरह वगैरह, कैंसर, ये लोग मर जाएंगे। मैं तो हट्टा कट्टा हूं, लेकिन शायर क्या कहता है, अल्लाह अकबर, फकम मिन सहीहिन माता मिन गैरि इल्लतिन, कितने ऐसे सेहतमंद है, हट्टे कट्टे तमारा तंदुरुस्त लोग हैं, माता मिन गैरि इल्ला, जो बगैर किसी बीमारी के मर गए, कोई बीमारी नहीं, सजदे में गया सर न उठा सका, सोया तो सोया रह गया। मेरे भाइयों, हादसा हुआ जगह पर मौत हो गई, अटैक आया हार्ट में, जगह पर मौत उतर, मौत आ गई उसकी। मेरे भाइयों, कुछ भी हो सकता है, ये हरकते कल्ब किसी भी वजह से बंद हो सकती है, उसमें ताकतवर का कोई मसला नहीं, हट्टे कट्टे जवान का कोई मसला नहीं, उसमें किसी बच्चे या किसी कमजोर बुजुर्ग बूढ़े का कोई मसला नहीं, हार या आपकी मौत कभी भी किसी भी वक्त आ सकती है। मेरे भाई, फला यस्ताखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून, जब वक्त मुकर्रर आ जाएगा तो एक घड़ी ना उसमें ताखीर का इम्कान है, न एक घड़ी उसमें जल्दी होने का इम्कान। यह अटल फैसला है, आखिरत की याद, आखिरत की तैयारी, आखिरत की फिक्र की जरूरत है। यह मसला हमें बहुत अच्छी तरह से समझ लेने की जरूरत है। मेरे भाई, शायर यही बात कहता है, वह कम मिन अलीमिन आशहीन मिन दहर,
और कितने ऐसे मरीज, कितने ऐसे बीमार रोगी बरसों से बिस्तर पर पड़े हुए हैं, उनकी मौत का वक्त नहीं आया तो एक लंबा जमाना जिंदा रहे, कई कई साल तक वो जिंदा है। लेकिन तो फिर ये तो बड़ा अजीबोगरीब मसला है। अल्लाह ताला कहने वाले को सबसे पहले फिक्र की तौफीक अता करे और सुनने वालों को अल्लाह तबारक व तआला भाइयों को, हमारी काबिल एहतराम बहनों को और तमाम नौजवानों को, अजीजों को इस हवाले से फिक्र की तौफीक अता फरमाए, आमीन रब्बल आलमीन। खैर, बातें बहुत सारी, उन सारी तफसीलात में हमें नहीं जाना है, बहुत सारी चूंकि मौजू ही ऐसा है ईमान और अकीदे का, एकदम यानी समंदर जैसा मौजू, दलाइल की भरमार, हवालों की भरमार, इसलिए उसमें हम उलझ जाएंगे। आइए जरा बात करते हैं, फिक्र की बात हो गई कि नहीं हो गई, आखिरत की तैयारी की फिक्र होनी चाहिए, आखिरत की फिक्र, सहाबे किराम को फिक्र है। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी तो हमारे सामने है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी, आखिरत की फिक्र, वो एक बात दोहरा दीजिए, अल्लाह मुझको आपको सबों को सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही मानों में सबक लेने की तौफीक अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। आपने क्या फरमाया था, माली वली दुनिया, माली वली दुनिया, मा अना इल्ला काकिब इस्तवल्ला तहता शजरतिन सुम्मा राहा व तरका। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मेरा इस दुनियावी जिंदगी से क्या ताल्लुक है, मेरा इस दुनियावी जिंदगी से क्या ताल्लुक है, मेरा मामला सिर्फ इतना सा है, सिर्फ इतना सा मेरा मामला है दुनियावी जिंदगी के अंदर, ऐसे ही है मेरा मामला, राकिब इस्तवल्ल तहत शजरा, मेरी मिसाल ऐसी है एक सवारी करने वाला मुसाफिर सख्त धूप में, चिलचिलाती धूप में आराम करने के लिए थोड़ी देर किसी दरख्त के साए में लेट गया और फिर चंद ही मिनटों के बाद उठा और उस साए को छोड़ करके आगे मंदिर की तरफ चलता चला गया। इतनी सी बात, ये पूरी जिंदगी एक मां मुसाफिर की चंद मिनटों के आराम से ज्यादा की मिसाल नहीं, बस इतनी सी मिसाल है, यही मेरा मामला, मुझे दुनिया में इससे ज्यादा दिल नहीं लगाना। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही मानों में आखिरत की फिक्र करके दिखा दी, सही मानों में आखिरत की फिक्र। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तो बहुत लंबी चीज है, आईना है, रोशनी है, सरापा दीन है, सरापा इस्लाम है। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकिया मस्जिद नबवी का आप लेटे हुए हैं, आपके जिस्म पर खजूरों की चटाई की गांठों ने मेरे भाइयों चुभ करके जिस्म मुबारक में जगह बना ली, उसके असरात आपके जिस्म मुबारक पर दिखाई दे रहे हैं। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने देखा, रोना शुरू कर दिया, वो मंजर देखकर वो बर्दाश्त न कर सके और मेरे भाइयों जारो कितार रोने लगे। अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया, मायूम की का या उमर, उमर क्यों रो रहे हो, क्यों रो रहे हो? कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कैसर किसरा, ये यहूदी, ये रूम और ईरान के बादशाह, ये दुनिया के बड़े बड़े मुल्कों के बादशाह सबके सब कुफर में जिंदगी गुजार रहे हैं, कोई यहूदियत की राह पर है, कोई ईसाइत की राह पर है, कोई मजूसियत की राह पर है, कोई इल्हाद और जिंदीतियत की जिंदगी गुजार रहा है, इनके पास इतनी सारी दुनियावी जिंदगी के वसाइल, के नबी है, लेकिन आपको एक नरम बिस्तर क्या, आपको लेटने के लिए एक चादर भी मैसर नहीं है, आपके लिए एक तकिया भी मैसर नहीं है, ये सोच करके मुझे रोना आ गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस वक्त यही जवाब था, यही फिक्र आखिरत और उसके तकाजे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमले में बयान फरमा दिया। आप अलैहि सलाम ने फरमाया, अमा तर्दा या उमर, अमा तर्दा अन तकून लहुम दुनिया वलन आखिरा, क्या तुम्हें यह पसंद नहीं है कि कैसर व किसरा और दुनिया के इन बेईमान बादशाहों के लिए दुनिया की हकीर नेमतें हो और हमारे लिए अल्लाह तबारक व तआला आखिरत की जन्नत की नेमतें मुकर्रर फरमा दे, क्या तुम इससे राजी नहीं? यह है मेरे भाई फिक्र आखिरत,
इसे अल्लाह तबारक व तआला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमा दिया कि हमारी सोच ये होनी चाहिए, ये सोच। आइए जरा आप बात करते हैं फिक्र आखिरत के तकाजे क्या हैं। मेरे भाइयों, तकाजों के हवाले से भी बहुत सारी बातें हैं, चंद बातें ही जिक्र करके बतौरे मिसाल बतौरे इशारा बिल्कुल चंद बातें, ताकि अल्लाह तबारक व तआला मुझको आपको सबों को इस फिक्र आखिरत के तकाजों को समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बल आलमीन। फिक्र आखिरत का तकाजा यह है, सबसे पहला तकाजा यह है मेरे भाइयों, यानी हमें अगर आखिरत की फिक्र है तो फिर हमें क्या करना चाहिए। तकाजे का माना समझ गए कि नहीं समझ गए? फिक्र आखिरत का तकाजा माना क्या है? हमें आखिरत की फिक्र होनी चाहिए, और अगर हमें वाकई आखिरत की फिक्र है तो फिर हमें करना क्या चाहिए, यह फिक्र हमसे क्या डिमांड करती है, यह सोच हमसे क्या चाहती है, यह माना है तकाजे का। इसलिए समझें, हमें सबसे पहले तो इस बात पर ईमान होना चाहिए कि यह दुनिया फाइनल नहीं है, यह दुनिया दायमी नहीं है, यह दुनिया मेरे भाइयों मुसाफरत की जिंदगी है, यह चंद सेकंड की जिंदगी है, चंद लम्हों की जिंदगी है। कुरान करीम की आयतों में, अल्लाह के नबी के हदीसों में इस हवाले से बहुत सारी बातें मौजूद हैं। हम जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया, आखिरत इस जिंदगी से बेहतर है, बलल आखिरतु खैरुल लक मिनल उला, है कि नहीं? ये दुनियावी जिंदगी, इसके मुकाबले में आखिरत, वो आखिरत तुम्हारे लिए बहुत बेहतर है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, आखिरत की जिंदगी के मुकाबले में, दुनिया की जिंदगी के मुकाबले में अल्लाह तबारक व तआला ने आखिरत की जिंदगी को क्या कहा, चंद दिन का सामान, चंद दिन का सामान, थोड़ा सा सामान काम चलाने के लिए, थोड़ा सा सामान जो इंसान को मिल जाए, इल्ला मता, थोड़ा सा सामान बस, इसकी मिसाल इसके सिवा कुछ नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में भी आखिरत के दुनिया के मुकाबले में आखिरत की बहुत सारी बातें बयान की गई हैं, उन सारी तफसीलात में नहीं जाना है। हमें बात यह समझनी है कि हमें फिक्र आखिरत है तो सबसे पहली चीज हमें, हमारे लिए क्या है कि हम इस बात का इल्म रखें कि ये दुनियावी जिंदगी जिस पे हम जिंदगी गुजार रहे हैं, ये अबदी जिंदगी नहीं है, दायमी नहीं है, परमानेंट नहीं है, ये जिंदगी आरजी है, इसके बाद वाली जिंदगी वो दायमी जिंदगी है, अबदी जिंदगी है, जिसके बाद मौत नहीं आने वाली। हिसाब किताब का दिन है, वो फैसले का दिन है, जजा का दिन है, बदले का दिन है। अल्लाह तबारक व तआला ने उस दिन को इसीलिए मुकर्रर कर रखा है कि फिर उसके बाद कोई ऐसा हिसाब किताब का वक्त आने वाला नहीं, उसमें सारे फैसले हो जाएंगे। यौमुल फसल, यौमुल जजा, यौमुल हिसाब, यौमुल तनाद, यौम, मेरे भाई बहुत सारे नाम है अल्लाह तबारक व तआला के कलाम में आखिरत के लिए। मुझे बात यह करनी है कि पहली चीज क्या है, हमें इस बात का यकीन होना चाहिए कि दुनियावी जिंदगी दायमी नहीं है। वमल हयात दुनिया इल्ला मताउ, धोखे का सामान है, चंद दिनों की जिंदगी। उसके बाद दूसरी बात हमें यह जाननी है आखिरत की फिक्र के तकाजे के हवाले से कि हम अब जब इल्म रखा, इल्म है हमें कि दुनियावी जिंदगी दायमी नहीं है, आखिरत दायमी है, तो उस आखिरत दायमी जिंदगी के लिए हमें तैयारी करने की जरूरत है। तैयारी में हम क्या क्या करेंगे, उसके एक दो तीन चार पांच या उससे भी कम ज्यादा बहुत सारे निकात हैं, बहुत पॉइंट्स हैं, मैं उनमें से चंद का तज़किरा आपके सामने करूंगा। मेरे भाइयों, आज हमारी जो जिंदगी है इस दुनियावी जिंदगी में, इसमें कोई ऐसा फितना नहीं है जिसकी जद में हम कम या ज्यादा न पड़ गए हों। अकीदे को बर्बाद करने के फितने हैं, ईमान को जाये करने वाले फितने हैं, हमारी सुन्नत की राह, सहाबा की राह से हमें भटकाने वाले, बहकाने वाले, और उसे मेरे भाइयों हमसे छीनने वाले फितने हैं। हमें इबादात से, हमारी इबादात, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, सदक़ात, इन इबादात से मेरे भाइयों नफरत दिलाने वाले या इससे बेरगबती बेतवज्जुही करने पर आमादा करने वाले फितने मौजूद हैं। कानों को लज्जत देने वाले फितने, आंखों को लज्जत देने वाले फितने, हाथों को लज्जत देने वाले फितने, पैरों को लज्जत देने वाले फितने, शर्मगाहों के लिए मेरे भाइयों हराम के रास्ते खोल देने वाले फितने,
इन फितनों के बीच में हमें वाकई इन तकाजों को पूरा करने की जरूरत है। कैसे इन तकाजों को पूरा हम कर सकते हैं, हमें ये जानने की जरूरत है मेरे भाई। तैयारी करने के लिए हमें बहुत कुछ करना होगा, बहुत कुछ करना होगा। सबसे पहले तो हम क्या करें, मौत को याद करें। इस फितनों से भरी हुई दुनिया में और फितना परवरों के बीच में ऐसे ना फितनों की जद में चले जाए कि हमें मौत की याद भी ना आए। हम लोग दुनिया में बिजी होते हैं तो कभी कभी याद नहीं आती, बहुत दिनों तक की मौत भी हो जाए। किसी की मौत की खबर सुनने में आती है तो थोड़ा सा हल्का सा झटका लगता है चंद मिनटों के लिए, और फिर उसके बाद हम अपनी राह पर फिर चल पड़ते हैं। मौत को याद करना, आखिरत की फिक्र के लिए तकाजा यह है कि मौत को याद रखें। जब दुनिया हकीर है, दुनिया दायमी नहीं है, मरना ही है, तो फिर किस बात का इंतजार। हमें चाहिए कि हम क्या करें, हम मौत को याद करें, कभी मौत से गफलत ना होने पाए। इसका तस्करा बार बार आ चुका है, बार बार आ चुका है कुरान करीम की आयतों के अंदर, हदीसों में। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो बात खास तौर पर हमारे लिए इबरत का जरिया है, जिसमें आपने फरमाया अक्सिरु मिन जिक्री हाज़िमिल लज़्ज़ातिल मौत। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कसरत से सारी लज्जतों को खत्म कर देने वाली चीज को याद रखो। कसरत से खूब याद करो, खूब याद करो, खूब याद करो उस चीज को जो सारी लज्जतों को, सारे मजे, माल के मजे, दौलत के मजे, ऐशो इशरत के मजे, नाज़ो नेमत के मजे, सियासत के मजे, हुकूमत के मजे, इन सारे मजों को, सारी लज्जतों को एक झटके में खत्म कर देने वाली चीज, यानी मौत को कसरत से याद करो। मौत को क्या करो, कसरत से याद करो। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी हदीस के अंदर बयान फरमाया मौत एक ऐसी चीज है कि जो बहुत कुशादगी में होता है उसको मौत याद आ जाए तो तंगी में चला जाता है, और मौत एक ऐसी चीज है कि जब बंदा बहुत तंगी में होता है मौत को याद कर लेता है तो कुशादगी में चला जाता है। मेरे भाइयों, जिन्होंने ईमान की जिंदगी गुजारी है और दुनिया के अंदर वो महरूमी की जिंदगी गुजार रहे हैं, दौलत कम है, माल कम है, असबाब कम है या नहीं है, बहुत मुश्किलात की कसम कुर्सी की पाके की जिंदगी गुजर रही है, जब ऐसा आदमी मौत को याद करता है तो उसे तसल्ली मिलती है कि अल्लाह दुनिया तो नहीं है मेरे पास, लेकिन तूने ईमान की अमल सालिक की तौफीक अता फरमाई है, बस ये मरने के बाद ही इस ईमान और अमल सालिक की बुनियाद पर तेरे फजल से बड़ी कुशादगी वाली रहमतें मिल जाएंगी। ठीक है, और जो आदमी बहुत कुशादगी में होता है मौत को याद करता है तो तंगी में चला जाता है। हमें भी याद करना चाहिए, अगर बहुत कुशादगी है तो मौत को याद करें ताकि जरा तंगी में चले जाएं, ताकि हम अल्लाह ताला के सामने पेशी की फिक्र करना शुरू कर दें। एक आदमी के पास बे इंतहा वसाइल है, दुनिया है, दौलत है, असबाब है, मईशत है मेरे भाइयों, गाड़ियां हैं, घर बार है, दुकान मकान है, जमीन है, जायदाद है, इख्तदार है, सियासत सब कुछ है आदमी के पास, लेकिन वो आदमी सही मानों में ईमान और अमल के तकाजे की जिंदगी नहीं गुजार रहा है, गफलत का शिकार है। लेकिन जैसे उसको मौत याद आएगी, जैसे ही उसको मौत याद आएगी फौरन इस सारी आशाइश को भूल जाएगा और उसकी जिंदगी तंग हो जाएगी कि इतनी सारी दौलत और तमाम नेमतों का क्या फायदा, मेरा तो अमल भी दुरुस्त नहीं, मेरा तो ईमान भी दुरुस्त नहीं है। लेकिन ये तंगी में लाने का सबब क्या होगा, मौत को याद करना, क्योंकि मौत एक ऐसी चीज है कि फिर वो काट देती है सिलसिले को। तो याद रखें इस बात को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी हदीसों में मौत के हवाले से मेरे भाई ये बात कही गई है कि मौत इंसान को चाहिए कि मौत को कसरत से याद करे। दूसरी चीज क्या है मेरे भाइयों, दूसरी चीज यह है कि जल्द से जल्द, बिना ताखीर, लेट नहीं, डिले नहीं, जल्द से जल्द अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में तौबा करना, खालिस तौबा, खालिस तौबा करना।
ये फिक्र आखिरत के तकाजे हैं। फिक्र आखिरत के तकाजों में से एक तकाजा है क्या कि हम अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में सच्ची तौबा करें। सच्ची तौबा दिखावे वाली नहीं, गला पर पकड़ने वाली नहीं, गालों पर रुखसारों पर हाथ लगाने वाली तौबा नहीं। मेरे भाइयों, ये तौबा अल्लाह तबारक व तआला के यहां काबिल कबूल नहीं है। ये तो तौबे के नाम पर दिखावा है, तौबे के नाम पर रियाकारी है, रस्म रवाज। तौबा किस चीज को कहते हैं? पलटने का, वापस आ जाने का, लौट आने का नाम तौबा है। एक आदमी ईमान से दूर बेईमानी में चला गया, कुफ्र में, शिर्क में, निफाक में चला गया, बिदात और खुराफात में चला गया, वो तौबा करे यानी फिर पलट कर सच्चे ईमान पर आ जाए, सच्ची सुन्नत पर आ जाए, नेकियों पर आ जाए, ये तौबा है। एक आदमी ने गुनाह कर लिया है, उसे चाहिए कि पलट कर आ जाए, उस गुनाह से अपने आप को दूर कर ले। ये है तौबा, अल्लाह की तरफ सच्चे मानों में, सही मानों में लौट आना, पलट आना। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम के अंदर तौबे की बार बार हुक्म दिया है, वतूबू इलल्लाहि जमीअन अय्युहल मुमिनूना लअल्लकुम तुफ्लिहून। ए ईमान वालों, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में सब के सब तौबा करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। ए ईमान वालों, अल्लाह की बारगाह में खालिस तौबा करो, बगैर मिलावट वाली तौबा करो, सच्ची तौबा, दोबारा गुनाह की तरफ पलट करना जाने वाली तौबा, खालिस तौबा करो। अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे गुनाहों को मिटा देगा, तुम्हारे गुनाहों को मिटा देगा, तुम्हारी नेकियों को अल्लाह तबारक व तआला बढ़ा देगा। मेरे भाइयों, तुम्हारी मगफिरत फरमा देगा। ये अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीसों में भी बहुत सारी बातें तौबे के बारे में कही गई। आयत करीमा में एक जगह और अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अफला यतूबून इलल्लाहि वयस्तग़फिरूनहु। भला दुनिया वाले, ये बंदे अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में तौबा क्यों नहीं करते, अल्लाह से इस्तिग़फार क्यों नहीं करते? अल्लाह तबारक व तआला बड़ा बख्शने वाला है, बड़ा तौबा कबूल करने वाला है। मेरे भाई, इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम, अल्लाह ने क्या फरमाया, यकीनन वो बहुत बड़ा तौबा कबूल करने वाला है, बहुत ही बड़ा मेहरबान। तो हमें क्या करना चाहिए भाई, तकाजा क्या है? तकाजा यह है कि हम आखिरत की फिक्र रखते हैं तो अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा करें। और तौबा करने में सबसे पहले किससे तौबा करना है? किससे? मेरे भाइयों, बदअकीदगी से तौबा करना है। अकीदे में कोई मिलावट नहीं होनी चाहिए, किसी भी तरह से अकीदे के बाद में किसी भी शिर्क की, कुफर की एक जर्रे की मिलावट नहीं होनी चाहिए। सुन्नत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो कुछ भी है उसमें किसी भी तरह की बिदअत, किसी भी तरह की बिदआत का, मुहदसात का, खुराफात का उसके अंदर कोई शायबा नहीं होना चाहिए। अगर किसी के अकीदे में खलल है, तौबा करके सच्चा ईमान, किसी की सुन्नत में खलल है तो तौबा करके सच्ची सुन्नत पर आ जाए, बिदात से, खुराफात से, अकल परस्ती से, शख्सियत परस्ती से, अंधी तकलीद से, एतिजाल से, सूफियत से, मेरे भाइयों, और इनकार सुन्नत से, और इस तरह की जितनी भी सारी खुराफात है, इन सब से तौबा करके अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची सुन्नत पर आ जाए, सहाबे किराम की राह तलाश करे, ताबईन की सीरत के मुकाबले मुताबिक जिंदगी गुजारे, ये जिम्मेदारी बनती है। ठीक है, तो अब सबसे पहले तौबा होगा किससे, किस अमल से, किस बदअमली से? असल में बदअकीदगी से, अकीदे का फसाद, सुन्नत का फसाद, मनहज का फसाद, ये बदतरीन किस्म का बिगाड़ और फसाद है। इससे तौबा करना पहले जरूरी है। फिर उसके बाद इबादत में कोताही, आदमी नमाज की पाबंदी नहीं करता, आदमी रोजे की पाबंदी नहीं करता, आदमी ज़कात नहीं देता अपने मालों में जितना उसका फरीजा है, आदमी हज बैतुल्ला नहीं करता, आदमी बहुत सारे हुकूक तो अल्लाह तबारक व तआला के अदा नहीं करता, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में बताए गए बहुत सारे हुकूक और आदाब का ख्याल नहीं करता। मेरे भाई, क्या है? इन तमाम चीजों से भी हम सबको क्या करना है? तौबा करने की जरूरत है। हर किस्म की बदअमली से, जुल्म से, ज्यादती से, अनारकी से, बगावत से, हर एक चीज से हमें क्या करना है? आखिरत की तैयारी, आखिरत की फिक्र भी दाखिल है कि तौबा करना जरूरी है। और तौबा करना हो तो क्या करेंगे आप?
हम क्या करेंगे, तौबा करना हो तो सबसे पहला काम जो गुनाह कर रहे हैं उस गुनाह को फौरन छोड़ देंगे। नंबर दो, अब तक जो गुनाह करते हुए आ रहे हैं उस पर हद दर्जा शर्मिंदा होंगे, अफसोस करेंगे। नंबर तीन, जब तक जिंदा रहेंगे दोबारा उस गुनाह के करीब कभी नहीं जाएंगे, इसका पक्का आजम करेंगे तो हमारी तौबा सच्ची। और अगर किसी बंदे से मुताल्लिक कोई गुनाह कर रखा है, किसी का माल छीना है ना, किसी की रीबत की, किसी को कत्ल कर दिया, किसी की चोरी कर लिया, किसी औरत पर पांच दामन औरत पर तोहमत लगा दिया वगैरह, बंदों के हुकूक में अगर कोई ज्यादती की है तो उससे माफ करवा लेना या उस हक को अदा कर देना, तब जाकर के सच्ची तौबा होगी, वरना सच्ची तौबा नहीं होगी। लोग नमाजों के जखीरे जमा करके जाते हैं, इसके जखीरे नमाज के फराइज की बड़ी पाबंदी, तहज्जुद भी बहुत पढ़ते हैं, क़ियामुल लैल करते हैं, रातों को जागते हैं, लेकिन बंदों के हक मार के दुनिया से चले जाते, बंदों का हक मार के चले जाते, किसी का कर्ज लिया वापस नहीं किया, किसी का माल दबा लिया, किसी के नाप तौल में कमी कर दिया, किसी पर तोहमत लगा दिया, मेरे भाई किसी की जान ले लिया, किसी की गीबत कर दिया, किसी की चुगली करके आग लगा दी, लड़ाई करवा दी आपस में, ये हुकूक बंदों से मुताल्लिक। याद रखें, हमारी वो रात रात की नमाजें हमारे इस गुनाह को माफ नहीं करवा सकती, इसलिए बंदों के हक का तौबा अलग से होगा। और कैसे होगा, या तो हक अदा कर दे तब तौबा होगी, और या तो वो माफ कर दे तो आपकी तौबा हो जाएगी, वरना ये तौबा नहीं होगी। हमारे पास पहाड़ों बराबर, पहाड़ों के बराबर नमाज का जखीरा हो, पहाड़ों के बराबर रोजा, सदका खैरात ज़कात, पहाड़ों के बराबर हज और उमरे हो, हमारी इन नेकियों से किसी बंदे का हक माफ नहीं हो सकता। अच्छा जनाब अली, और क्या करना है हमें, तकाजे क्या है फिक्र आखिरत के? एक तकाजा यह है फिक्र आखिरत का कि हम कसरत से आमाले सालिहा अंजाम दें, कसरत से नेकियां करें, कसरत से नेकियां, फराइज में बिल्कुल कोताही ना होने पाए। मेरे भाई फराइज अल्लाह ताला सबसे ज्यादा अपने बंदे से जो मोहब्बत करता है वो फराइज की पाबंदी करने की बुनियाद पे करता है, फराइज की पाबंदी करने की वजह से बंदा अपने रब से सबसे ज्यादा करीब होता है, समझ रहे हैं? फराइज की पाबंदी जरूरी है मेरे भाई, कैसा मुसलमान है फराइज की पाबंदी नहीं करता? कितने ऐसे लोग हमारे भाई हैं, कितनी हमारी बहनें, कितने हमारे अजीज नौजवान हैं, भाई हो कि हमारी अजीज बहनें, उनकी जिंदगी का अजीब हाल है मेरे भाई, नमाज से कोई सरोकार नहीं लेकिन मुसलमान, रोजे से कोई सरोकार नहीं लेकिन मुसलमान। मेरे भाइयों, दौलत की मुहताज फरावानी है, ज़कात से कोई लेना देना नहीं, हज उमरे से कोई लेना देना नहीं है, चेहरे पर दाढ़ी का आता पता नहीं है, हकूक के अंदर जुल्म और ज्यादती मौजूद है, लेकिन है वो मुसलमान, लेकिन है क्या वो मुसलमान है मेरे भाई? कितनी अफसोस की बात है, कैसा मुसलमान है कि नमाज नहीं पढ़ता, कैसा मुसलमान है कि रोजा नहीं रखता, ज़कात नहीं देता, हज नहीं करता। ये सुतून है दीन इस्लाम के, इस्लाम के पिलर्स को ढाने वाला अपने आप को मुसलमान समझता है मेरे भाई। हमने इस्लाम को अपने अमल से, अपनी बदअमली और बेअमली की वजह से जितना नुकसान पहुंचाया है इस्लाम की जड़ों को, याद रखें दुश्मनों ने भी उतना नुकसान नहीं पहुंचाया। इसमें दूसरे का क्या काम है, दूसरे ने क्या बिगाड़ा है? हमें अपने दीन की पाबंदी करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, हमें मरना है कि नहीं मरना है, हिसाब देना है या नहीं देना, जन्नत जहन्नम पर का हमारा ईमान है या नहीं है। तो हमारा काम तकाजों में क्या आता है मेरे भाइयों, तकाजों में एक तकाजा यह है कि कसरत से फराइज की पाबंदी करें। इतना दीन के अंदर मामूरात है ना, मामूरात किए जाने वाले काम, आमाले सालेहा नेकियां कसरत से अदा करो, दावे के मुसलमान नहीं बनो, अमल और सलूक के प्रैक्टिकल अमली मुसलमान बनकर के दिखाओ। मुसलमान है कारोबार में चोरी, मुसलमान है
कारोबार में रिश्वत, मुसलमान है सूद का लेन देन करता है, मुसलमान है मेरे भाई शराब पीता है, नशा करता है, भंग इस्तेमाल करता है, गोवा गुटखा नशवार तंबाकू बीड़ी सिगरेट उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा मेरे भाइयों सबसे बड़ा काम बना हुआ है, लेकिन है मुसलमान। ये बताओ हराम से मुसलमान नहीं बचेगा तो कौन बचेगा? हमने अपने अमल से अपने किरदार से इस्लाम को नुकसान पहुंचाया है या नहीं पहुंचाया? आज गैर मुस्लिम के सामने जब हम बात करते हैं शराब की हुरमत, सूद की हुरमत की बात करते हैं, रिश्वत की हुरमत की बात करते हैं, तो हंसता है हमारी बात पर कि तुम हमको कहते हो कि हराम है, मुसलमान हमारे साथ कितने हैं? कभी हमने नहीं फर्क देखा अपने में और उनमें। जो हम करते हैं वो मुसलमान करता है, जो हम खाते हैं मुसलमान खाता है, जो हम पीते हैं मुसलमान पीता है। जैसे हमारे यहां सूद रिश्वत सब हलाल कोई मसला नहीं, ऐसे मुसलमान भी खाता पीता है। शराब नशा जैसे हम करते हैं मुसलमान करता है। आजकल तो ड्रग का अजीबोगरीब माहौल बना हुआ है, मासूम बच्चों को मासूम बच्चियों को मेरे भाई इसके हवाले कर दिया गया है और हम गफलत की नींद सो रहे हैं। हमें कोई एहसास नहीं मेरे भाई, अल्लाह तबारक व तआला के यहां जवाबदेही का एहसास पैदा करने की जरूरत है। ऐसे ही हमें चाहिए कि हम क्या करें, आखिरत की फिक्र के तकाजों में से तकाजा यह है कि एक मुसलमान जिसका मरने पर यकीन है, हिसाब किताब पर यकीन है, जन्नत जहन्नम पर यकीन है, उसे चाहिए कि वो सारी मंदियात से सारे मुनकरात से हराम से तमाम ममनू चीजों से अपने आप को बचाए। दीन इस्लाम नाम भी इसी का है, समझ रहे हैं? अंतामल बिताअतिल्लाह, तकवा क्या है मेरे भाई? अंतामल बिताअतिल्लाह, और उसके बाद मजीद तीन चीजें और वो अंतत्रु का मासियतिल्लाह, मजीद तीन बातें हैं। अल्लाह की मामूरात पर अमल करने का नाम है, अल्लाह के इताअत के काम करने का नाम, अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी छोड़ देने का नाम क्या है? तकवा है। ये हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। ऐसे ही मेरे भाइयों फिक्र आखिरत के तकाजों में से एक तकाजा यह है कि हम इस दुनिया को अपना सब कुछ न समझ लें, बल्कि इस दुनिया से इस दुनिया को उतना ही अहमियत दें जितना इस दुनिया से हमें जरूरत है। जरूरत भर हमारा पूरा मिशन, सारी तवज्जो, सारी मेहनत, सारी रात, सारा दिन, सारी जिंदगी कैसे दुनिया बने, कैसे दुनिया हासिल हो, कैसे दौलत आए, कैसे ओहदे आए, कैसे ऊंचे मकाम मर्तबे पर पहुंच जाऊं, कैसे बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन जाऊं, कैसे बहुत ऊंची जॉब पर फाइज हो जाऊं, कैसे इतना ज्यादा दौलत हो जाए। अल्लाहुम्मा ला तज्अलिद दुनिया अकबर हम्मिना वला मबलग इल्मिना। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ किया करते थे, क्या फरमाते थे? अल्लाह हमारी सारी मालूमात, हमारी सारी मालूमात, सारी एनर्जी, सारी सारा नॉलेज, सारी मालूमात का महवर सिर्फ दुनिया को मत बना देना, हम दुनिया ही जाने, बस दुनिया ही जाने। वाला और हमारी सारी फिक्र, सारी सोच, सारी तवज्जो का मरकज सिर्फ दुनिया को ना बना देना। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ किया करते थे। हमें चाहिए कि हम दुनिया को अबदी न समझे मेरे भाइयों, एक मच्छर के पर के बराबर भी इसकी कीमत नहीं अल्लाह तबारक व तआला के यहां। ये तो अल्लाह तआला की मर्जी है, जिसको कम जिसको ज्यादा जैसे देना चाहता है देता है, क्या ईमान वाला क्या बेईमान, अल्लाह जिसको जो देना चाहता है देता है, इससे नेकी का बदी का कोई लेना देना नहीं है। अगर इस दुनिया की कीमत होती अल्लाह तआला के यहां एक मच्छर के पर के बराबर भी, मा सका काफिरन शरबता मा, तो अल्लाह तबारक व तआला किसी काफिर को इस दुनिया से एक घूंट पानी भी नहीं पीने देता। इसलिए हमें दुनिया से इतना दिल नहीं लगाना है, या आखिरत की फिक्र की तैयारी में, आखिरत के फिक्र के तहाजों में से एक तफाजा है। तो दुनिया से बेरगबती होनी चाहिए, दुनिया से बेरगबती। इज़हद फिद दुनिया युहिब्बुकल्लाह वज़हद फीमा फी अईदिन्नास युहिब्बुकन्नास। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
याद रखो दुनिया पर, दुनिया के अंदर जो माल और दौलत असबाब वसाइल रंगीनियां मौजूद हैं, इससे बेतवज्जुही करो, इससे बेरहमती करो, इसके पीछे ना भागो, इसी के होकर न रह जाओ, इसी के गुलाम न बन जाओ। क्यों, क्या होगा जब तुम ऐसा करोगे? युहिब्बुकल्लाह, तो अल्लाह तबारक व तआला तुमसे मोहब्बत करेगा, अल्लाह से मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत मिलेगी तुम्हें। और लोगों के पास जो है उसकी लालच मत करो, फला के पास है उससे मिल जाए, फला के पास है उससे मिल जाए, उसकी लालच करना या उसको हासिल करने के लिए गिरिया करना, उसको हासिल करने के लिए आजिजी करना, उसको हासिल करने के लिए कोशिश करना, अल्लाह के नबी ने फरमाया अगर तुम इससे बचोगे युहिब्बुकन्नास, तो लोग भी तुमसे क्या करेंगे, लोग भी तुमसे मोहब्बत करना शुरू कर देंगे। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, इस तरह की अभी बहुत सारी बातें हैं जो फिक्र आखिरत के तकाजों से मुताल्लिक, ये चंद बातें उनमें से बयान की गई। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको फिक्र आखिरत की तौफीक अता फरमाए और उसके तकाजों को सही मानों में पूरा करने की तौफीक अता फरमाए। ऐसा ना हो कि हम दुनिया में पूरे तौर पर उलझ करके हम आखिरत की फिक्र से ही गाफिल हो जाएं, दुनिया की फिक्र में लगे रहें। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात आखिरी बात कहकर के अपनी बात में खत्म करता हूँ। फिर चंद सवाल भी हैं, उसमें से भी जो हमारी समझ में आएगा हम जवाब देंगे आपको। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था इसी हवाले से, इसी आखिरी नुक्ते के हवाले से, और याद रखो दुनिया के जो फितने हैं ना, या दीन से दूरी का जो मसला है, आखिरत से गफलत का जो मसला है, उसमें सबसे बड़ा किरदार दुनिया के असबाब का है, दुनिया के वसाइल का है, दुनिया के अंदर मौजूद रंगीनियों का है। इसके अंदर जो कुछ भी मौजूद है जो इंसान को खींचने वाला काम करती है, इसी से इंसान आखिरत से मेरे भाइयों बेपरवाह हो जाता है, गाफिल होकर के रह जाता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ने फरमाया मन काना हम्मुहु हम्म दुनिया, जिस आदमी की सारी फिक्र दुनिया बन जाती है, जिस आदमी की सारी तवज्जो सारी सोच दुनिया बन जाती है। बहुत सारे लोग हैं कहते हैं दुनिया में अगर माल नहीं दौलत नहीं तो फिर कोई इज्जत नहीं है हमारी, दुनिया में इज्जत पाने के लिए हमें माल तो चाहिए, हाँ उसके आने का रास्ता हलाल का हो या उसके आने का रास्ता हराम का हो, जो भी करना पड़े बहरहाल, लेकिन दुनिया में दुनियावी स्टेटस और दुनियावी मकाम तो बहरहाल बनाना होगा। लोग सलाम भी उसी को करते हैं जिसके पास दुनिया है। तो क्या आप दुनिया के लिए पैदा हुए हैं? क्या आपको दुनिया की कामयाबी फाइनल चाहिए या हमको आपको आखिरत की कामयाबी चाहिए? मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी ये नुक्ता, इसका रास बता दिया, इस आदमी की सारी फिक्र दुनिया होती है, उसकी फकीरी को अल्लाह तबारक व तआला उसकी पेशानी पर या उसकी दोनों आंखों के बीच में लिख देता है। और से सुनिए, जिसकी तवज्जो सिर्फ दुनिया है, दुनिया मिले दुनिया मिले दुनिया मिले, उसकी फकीरी मोहताजगी को अल्लाह ताला कहां लिख देता है? उसकी दोनों आंखों के बीच में फकीरी उसकी पेशानी पर लिख दी जाती है। अब वो कितना भी हासिल कर लेगा, बहुत कुछ हासिल कर लेगा, तब भी फकीरी उसकी नहीं जा सकती, हमेशा वो दुनिया का भिखारी बनकर के घूमता है, दुनिया के पीछे मरता रहेगा, क्योंकि उसकी उसकी सोच ही दुनिया है, आखिरत उसका मकसद ही। और जब दुनिया ही मकसद है तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दुनिया के पीछे कितना भी भागे, कितना मिलना है अल्लाह ने तय कर रखा है, इसलिए उससे ज्यादा उसे नहीं मिल सकता, उससे ज्यादा उसको मिलेगा नहीं, कितना भी भागे उसके पीछे। और आखिरत तो उसका मकसद ही नहीं है, तो आखिरत तो मिलने का सवाल ही पैदा नहीं हो। अल्लाह ताला क्या कर देगा उसको? आखिरत से महरूम कर देगा। वमन काना हम्मुहु हम्मुल आखिरा, इसके बरअक्स जिसकी सारी तवज्जो सारी फिक्र आखिरत की तलाश होती है, आखिरत बन जाए, आखिरत कामयाबी मिल जाए, जन्नत कैसे मिले, जहन्नम से आजादी कैसे मिले, मगफिरत कैसे मिले, अल्लाह के नबी फरमाया जिसकी फिक्र ये होती है, अल्लाह तबारक व तआला उसकी मालदारी उसकी पेशानी पर लिख देता है, उसे थोड़ा भी मिले काफी, थोड़ा भी मिले काफी है, गुजर बसर हो रहा है काफी है, सुबह शाम चल रही है काफी है,
दो टाइम का ही मिला तो भी काफी है, एक टाइम का मिला तो भी फनात की जिंदगी गुजारता है, उसकी फिक्र ही नहीं है दुनिया, उसकी फिक्र क्या है आखिरत। अल्लाह के नबी फरमाते हैं उसकी फिक्र आखिरत है, इसलिए अल्लाह ताला उसे आखिरत अता फरमा देता है। रहा मसला दुनिया का, तो गरचे दुनिया की फिक्र नहीं है उसकी, लेकिन दुनिया जितनी लिखी है वो जलील होकर के उसके कदमों में आ जाती है। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक तआला हमें फिक्र आखिरत की तौफीक अता फरमाए, फिक्र आखिरत की तकाजों की तकबीर करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।